तो मैं हूं मयंक और आपका स्वागत है मेरे चैनल टेक्निक्स एट होम पे। और थैंक यू फ्रेंड्स कि मेरे 1000 सब्सक्राइबर पूरे हो गए हैं। और आज के इस वीडियो में मैं आपको इंटेक्स का ये 2.1 होम थिएटर को मतलब खोल के दिखाऊंगा और उसके बारे में कुछ बेसिक चीज़ बताऊंगा कि अगर आपका होम थिएटर अगर कुछ काम करना बंद कर देता है तो कैसे ठीक कर सकते हैं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में वो सब बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, पहले मैं आपको बहुत बहुत थैंक यू बोलना चाहूँगा कि मेरे 1000 सब्सक्राइबर क्रॉस कर गए हैं। और फ्रेंड्स, ऐसे ही मेरे चैनल पे बने रहिए, मैं आपके लिए इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड वीडियो लाते रहूँगा। और फ्रेंड्स, अगर आपको हमें ये वीडियो अच्छा लगे लास्ट में तो प्लीज़ एक बार लाइक कर दीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको ऐसी लेटेस्ट वीडियो हमेशा मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, चलिए मैं आपको पहले इसे पीछे से दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये होम थिएटर ऐसा नहीं कि मेरा नया नया है, ये थोड़ा पुराना होम थिएटर है। लेकिन कई लोगों ने मुझे पूछा था 2.1 होम थिएटर के बारे में, तो मैं उसी लिए आपको इसके बारे में कुछ बेसिक चीज़ बताने वाला हूँ आज। तो फ्रेंड्स, आप लोग होम थिएटर के लिए इतना तो जानते होंगे कि ये आउटपुट का वायर है, ये इनपुट का। तो मैं पहले इसे मुझे खोल के दिखाना है, तो मैं इन्हें डिसकनेक्ट कर देता हूँ, निकाल देता हूँ। सावधानी से निकालें क्योंकि आपका ये वाला ये ख़राब भी हो सकता है। और फ्रेंड्स, ये इंटेक्स है, इसमें अच्छा बेस वेस सब आता है और ये आपको 2000 के अंदर बजट में मिल जाता है। मैं आपको ये खोल के दिखा देता हूँ। मैं इसे कई सालों से यूज़ कर रहा हूँ, बहुत अच्छा चलता है ये। मैं डेस्कटॉप के लिए इसे लिया हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है मॉडल नंबर सब आप देख सकते हैं। कंप्यूटर मल्टीमीडिया स्पीकर इसमें लिखा हुआ है और आप ये सब देख सकते हैं। 2120 PMPO लिखा हुआ है इसमें। और यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है। और यहाँ पे ये ट्रेबल के लिए ये कंट्रोलर है और ये बेस के लिए। तो मैं आपको अंदर से खोल के कुछ बेसिक चीज़ दिखा देता हूँ इसका। तो मैं इन्हें थोड़ा साइड कर देता हूँ, इसके स्पीकर्स। आप इसे इसके स्पीकर्स भी देख सकते हैं। मैं आपको ये भी खोल के दिखा देता हूँ। ये ऐसे खुलता है आपका ये स्पीकर, यहाँ से ऐसे पकड़ के ये आप देख सकते हैं। इसमें स्पीकर भी एकदम ब्रांडेड लगा हुआ है, इंटेक्स का ही है ये स्पीकर। अच्छा बड़ा मैग्नेट है। मैंने ये स्पीकर को भी खोल के देखा है और इसमें आज तक ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आया, बस एक वॉल्यूम कंट्रोल का प्रॉब्लम था। और मैंने कुछ इसमें अपग्रेड किया है करके, कुछ मैंने मतलब बस यही चेंज किया है। और वॉल्यूम कंट्रोल, बाकी कुछ प्रॉब्लम नहीं आया है इसमें, आज तक कुछ भी ख़राब नहीं हुआ है किट वीट। तो आप ये वाला होम थिएटर के लिए ट्राई कर सकते हैं फ्रेंड्स। और आप देख फ्रेंड्स, इसके जो वूफर आउटपुट है वो कुछ 20 से 30 वाट के बीच में है। मैं आपको ये खोल के दिखा देता हूँ। इसमें वूफर भी बहुत अच्छी क्वालिटी का है। पूरा है या फिर आपका होम थिएटर बंद हो गया है तो उसे कैसे ठीक करना है वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बता दूंगा। और फ्रेंड, अच्छे सर्किट डायग्राम मुझे मिल जाएंगे, फिर मैं आपके लिए अच्छे वीडियो बनाते रहूँगा डेली। और फ्रेंड्स, इसके बाद मैं सितंबर लास्ट तक मैं आपके लिए 3055 जो ट्रांजिस्टर रहता है उसका बड़ा वाला बोर्ड डेक बनाने के लिए उसका भी पूरा वायरिंग बताऊँगा मैं आपको। फ्रेंड्स, अब आप लोग देख सकते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ है। आप सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं, ये आपको एकदम 3IC का, ये एकदम हाई फाई का ये आपको किट मिल जाता है 2.1 का। और इसमें कैपेसिटर भी अच्छे पावरफुल हैं, 3300 UF के हैं इसमें कैपेसिटर। मैं देख लेता हूँ, हाँ 3300 UF के इसमें कैपेसिटर लगे हुए हैं। और इसमें आपको ट्रेबल के लिए और बेस के लिए ये आपको सर। तो फ्रेंड्स, अब आप लोग देख सकते हैं, आपको क्लियरली दिख रहा होगा। और ये जो है आपका इनपुट और आउटपुट के लिए ये वायर है, ये थोड़ा खींच रहा है, इसलिए मैं इसे पहले डिसकनेक्ट कर देता हूँ ताकि हम अंदर का जो पार्ट है अच्छे से देख पाएँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ रेजिस्टेंस लगे हुए हैं ताकि जो हमिंग आती है, हमिंग साउंड, इसमें से जो इनपुट होएगी वो हमिंग साउंड इससे कम हो जाएगी। तो आप ऐसे अगर मतलब 2.1 किट या 4.1 किट असेंबल करते हैं और आपकी थोड़ी हमिंग साउंड आ रही है तो फ्रेंड्स, आप ये किट को भी देख सकते हैं, एकदम ब्रांडेड किट मुझे ये लग रहा है। यहाँ पे कुछ रेजिस्टेंस मतलब जले हुए हैं, फिर भी इसमें किट में या आवाज़ में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप देख सकते हैं। और ये जो है ये वायर मैंने वूफर की अलग से निकाला हुआ है। और आप देख सकते हैं इसमें हीट सिंक भी बहुत बड़ा है, बहुत अच्छा है। इससे आपका IC कभी भी ख़राब नहीं होगा, क्योंकि कई जो कंपनी क्या होते हैं, आप अगर सस्ता होम थिएटर ले लेते हैं, जैसे आपको 1100-1200 की रेंज में अगर आपको 4.1 होम थिएटर मिल भी जाता है तो उसमें उन लोग कुछ चीज़ में कमी कर देंगे, जैसे हीट सिंक छोटा दे देंगे या ट्रांसफार्मर कम दे देंगे।
तो उससे जो है आपका होम थिएटर जल्दी ख़राब होगा। तो आप लेंगे तो इंटेक्स का ले, ब्रांडेड ले या फिर सोनी ले, और मैं ऐसे ही आपको रेकमेंड करूँगा कि आप इंटेक्स का लें, आपके बजट में भी ये फिट होगा और ये अच्छा कंपनी है। या आप F&D का भी ट्राई कर सकते हैं, F&D का भी बहुत अच्छा होता है। और मैंने आपको 4.1 टेड है, ये वाला ट्रेबल के लिए है, और यहाँ पे ये बेस के लिए है, क्योंकि यहाँ पे बेस की आईसी यहाँ पे है। आप देख सकते हैं ये 4558 आईसी है। यहाँ पे अच्छे से फिल्टर्स दिए गए हुए हैं, सर्किट भी एकदम अच्छे से इन्होंने असेंबल किया है। और ये जो है आपका आउटपुट के लिए यहाँ से निकल रहा है ये, और ये इनपुट की वायर है। ये इनपुट की आप देख सकते हैं अंदर से जुड़ के गई हुई है। आप देख सकते हैं इनपुट की वायर वो जो है सामने गई हुई है, मैं आपको सामने से भी दिखा दूंगा। और ये वाली जो है फ्रेंड्स, ये वाली हमारी एलईडी के लिए है 5 वोल्ट सप्लाई, और ये वाला ट्रांसफार्मर के लिए, ये 3 वायर्स यहाँ पे 2 वाइट और 1 ब्लैक, ये ट्रांसफार्मर के लिए वायर है। और ये वाला वूफर के लिए है, आप देख सकते हैं 2 वायर है। वूफर के लिए थोड़ा इन्होंने भी मतलब कॉपर वायर लिया अच्छा वाला, रेड और ब्लैक, ताकि जो है आपका बेस में कोई कमी ना आए। और आप इसमें ट्रांसफार्मर भी देख सकते हैं एकदम ब्रांडेड है, प्लास्टिक कवर है, मतलब आपका ट्रांसफार्मर ब्रांडेड है। और इसमें अच्छा वाला ट्रांसफार्मर लगाया है, और इसमें भी 12 मंथ की इसमें भी वारंटी दी गई है आपको। ये 12012 का ट्रांसफार्मर है, और इसमें एम्पियर का मुझे भी समझ नहीं आया है, अभी शायद 1.2 एम्पियर है, लेकिन ये बहुत अच्छा ट्रांसफार्मर है। और आप वूफर भी इसमें देख सकते हैं, अंदर में यहाँ पे होता है वूफर, और ये वूफर भी अच्छा है एकदम, क्वालिटी इसकी आप देख सकते हैं। ये 4 इंची का वूफर लगा हुआ है इसमें। और यहाँ पे जो है ये नेट है, ये एयर पासिव के लिए यहाँ पे आपको निकलता है। तो फ्रेंड्स इंटेक्स का जो एक और आता है मॉडल, उसमें ऊपर में रहता है पासिव के लिए और नीचे वूफर रहता है। आप देख सकते हैं इसमें भी अच्छा नेट है, ताकि आपका कुछ मतलब कीड़ा वीड़ा अंदर, ये ऐसे गोल गोल होके घूमता है फ्रेंड्स, ये गोल गोल खुलता है। आप देख सकते हैं ये फ्यूज़ है इसके अंदर में, अब मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं ये जो है हमारा 0.5 एम्पियर का ये फ्यूज़ है इसमें जो लगा है, और ये 250 वोल्टेज का है, इसमें लिखा हुआ है। आप देख सकते हैं ये किस प्रकार से लगता है, और ये फ्यूज़ टाइप दिखता नहीं है, लेकिन ये फ्यूज़ ही है। और यहाँ पे इन्होंने वायर्स को थोड़ा सीधा कर लेते हैं, फिर बंद कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये भी हमारा हो चुका है, और अभी तक मैं आशा करता हूँ कि आपको सब चीज़ समझ में आ गया होगा कैसे होता है पीछे का। और ये अगर आपका बेस टेबल काम नहीं कर रहा है तो आप इन्हें चेक करके रिप्लेस कर सकते हैं। और मैंने इसे एक बार रिप्लेस किया है, क्योंकि ये जो आउटपुट है यहाँ पे हिलाने पर थोड़ा मतलब प्रॉब्लम आ रहा था। अब मैं आपको आगे से इसे दिखा देता हूँ। और फ्रेंड्स इस वीडियो के बाद मैं 2 वीक के बाद मैं बेस ट्रेबल और वॉल्यूम कंट्रोल का पूरा सर्किट लेके आऊँगा आपके सामने। अब मैं इसे फीड कर लेता हूँ और आपको सामने से बताता हूँ फिर। फ्रेंड्स वो जो फ्यूज़ के बारे में मैंने आप लोगों को बताया, तो अगर आप अपने होम थिएटर को चेक करके देखिए, अगर उसमें नहीं है तो आप लगा दीजिए। इससे आपके ट्रांसफार्मर की लाइफ बढ़ेगी, और शायद आपके किट की भी लाइफ बढ़ जाएगी उससे आपका जो है किट में कभी शॉर्ट सर्किट नहीं होगा, और कभी आपका ख़राब नहीं होगा ट्रांसफार्मर भी। तो आप यहाँ पे भी एक देख सकते हैं, यहाँ पे जो है ये ब्लू लाइट के लिए है, और ये जो है पोटेंशियोमीटर, मैंने इसे भी एक बार रिप्लेस किया है, क्योंकि कई लोगों के जो वॉल्यूम में एक चैनल चलता है और एक चैनल नहीं, चेक कीजिए, क्योंकि इससे ही बहुत सारी प्रॉब्लम आती है। इससे ऐसा होता है कि कभी एक चैनल बंद हो जाता है, कभी एक चैनल चलता है, कभी दोनों चलता है फुल साउंड पे, तो ऐसा प्रॉब्लम वॉल्यूम कंट्रोल से ही आता है। तो आप उसे भी चेक कर लीजिए। मेरे में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा था एक बार बीच में, तो मैंने इसे रिप्लेस कर दिया। और इंटेक्स में ये ज़्यादा प्रॉब्लम यही आता है वॉल्यूम कंट्रोल का, और कुछ नहीं आता है। मैं आपको इसे चला के दिखाने वाला हूँ पूरा। फ्रेंड्स अब मैं इसे चालू करने जा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स उससे पहले मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ कि अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि होम थिएटर आजकल लगभग सभी के घरों में होता है। तो वो लोग इसे कैसे सॉल्व करें, अगर कोई भी छोटा मोटा प्रॉब्लम हो, और कैसे खोलते हैं, ये सब मैंने आपको बता दिया है।
और लगभग सारे होम थिएटर इसी प्रकार से खुलते हैं, कुछ कुछ का तरीका बस अलग होता है, तो वो आप मुझे कमेंट में पूछ। ये मेरा 2.1 है और इसमें जो है ये कंप्यूटर वाला स्पीकर है, इसलिए इसमें FM USB के लिए ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, लेकिन अभी जो है वैसा ज़्यादातर होम थिएटर में होता है, तो आपको वैसा भी मिल जाएगा। मैं इसे अभी इसमें सॉन्ग प्ले करके आपको दिखाता हूँ। NCS का जो मैं सॉन्ग चलाने वाला हूँ इसमें, मैं थोड़ा आगे कर लेता हूँ ताकि बेस आए। तो फ्रेंड्स इससे जो है आपका एक लार्ज रूम को ये कवर कर लेगा, और ये अगर आप इसे मतलब फ्लोर पे रखें तो इसका साउंड कुछ अच्छा ही रहेगा, मतलब कि आप इसे फ्लोर में रखें और इसे आप कहीं भी रख सकते हैं, वो चल जाएगा। लेकिन इससे जो है ये जो वाइब्रेशन है ये फ्लोर से आपके पूरे रूम में फैल जाता है, तो उससे आपको अच्छा बेस महसूस होगा। मुझे तो इसका साउंड बहुत अच्छा लगा। और आप देख सकते हैं थोड़ा बहुत प्रॉब्लम आता है जब आप वॉल्यूम कंट्रोल करते हैं, कोई कोई चैनल में मतलब घर करके आवाज़ आता है। मैं आपको पेपर के सहारे इसका बेस भी चेक करके दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स एक और जो बात है वो मैं आपको बताता हूँ कि बहुत लोगों ने मुझे पूछा है कमेंट में भी, जो मैंने 4.1 का किट बनाया था तो उसमें जो है कई लोगों का बेस भर करता है, तो जब तक आप उसे ऐसे केस में मतलब डालेंगे नहीं मतलब वूफर को, तब तक आपका वो बेस ऐसे ही आएगा। अगर मैं इसके भी अगर पीछे से खोल दूँ तो इसमें भी आपको वैसा ही मिलेगा बेस, क्योंकि ये जो है ये भूसा टाइप का जो प्लाई होता है, ये इसमें ही आपका बेस अच्छा बनता है और किसी में नहीं बन पाएगा आपका वैसा बेस, और प्लाई में भी आपका नहीं बन पाएगा। तो आपको उसके लिए ऐसा एक केस लेना पड़ेगा, क्योंकि मैंने भी देखा है वूफर को फिट करके इसमें अलग ही बेस आता है और वाइब्रेशन ऐसा वाले डिब्बे में फिट करने के बाद और किसी में नहीं आता। तो आप ऐसे फिट करके देखिए, आपका अच्छा बेस आएगा। तो फ्रेंड्स इसका बेस बहुत अच्छा है। आपने देखा कि पेपर कितना जल्दी हिल रहा था, तो इसका बेस भी बहुत अच्छा है। फ्रेंड्स वीडियो में आपको शायद वो महसूस ना हो वैसा बेस, लेकिन इसका बेस वाकई बहुत अच्छा है। ये इंटेक्स का है 2.1, और जो ऊपर में जो रहता है, जिसका ये जो होल रहता है ऊपर में रहता है और लाइन से 3 रहता है, वो वाला फ्रेंड्स उसमें उतना अच्छा बेस नहीं होता, लेकिन इसमें बहुत अच्छा बेस है इंटेक्स का। और आप FND का भी ट्राई कर सकते हैं, मैंने बहुत लोगों से सुना है कि उसका बहुत अच्छा होता है स्पीकर्स, तो आप उसे भी ट्राई कर सकते हैं। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आप होम थिएटर बनाना चाहते हैं 2.1 या 4.1, तो फ्रेंड्स 4.1 का तो मैंने किट बनाया है, आप उसे डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा 4.1 होम थिएटर करके, तो आप उसे भी देख सकते हैं कि मैंने कैसे असेंबल करना है वो किट को, मैंने उसे उस वीडियो में पूरा बताया है। और 2.1 ज़्यादातर लोग आजकल बनाते नहीं हैं, लेकिन उसका जो होम थिएटर रेडीमेड आता है वो बहुत अच्छा होता है जहाँ तक मैं बता रहा हूँ, और वो कंप्यूटर के लिए ही अच्छा होता है 2.1। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग, हैव ए नाइस डे।